तो चलिए दोस्तों हम अपना पीसी बिल्ड करना शुरू करते हैं। तो पीसी बिल्ड करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा बीबीसी का हैवी गेमिंग पीसी कैबिनेट। तो इस कैबिनेट में दोस्तों आपको 3.0 यूएसबी पोर्ट्स मिल जाते हैं दोस्तों। तो इस प्राइस रेंज में आपको 3.0 यूएसबी पोर्ट्स मिल रहा है, काफ़ी अच्छी बात है इस कैबिनेट में। और इस कैबिनेट का लुक देखिए दोस्तों, इस कैबिनेट का लुक काफ़ी अच्छा है और इसमें वाकई में आपको एक गेमिंग पीसी की आपको फील आएगी। और ये काफ़ी अच्छा है, नॉर्मल है, जहाँ इतना बड़ा भी नहीं है कह सकता कितना अच्छा है, लेकिन हमारी इस प्राइस रेंज में ये अच्छा कैबिनेट है। अब दोस्तों मैं मदरबोर्ड की बात करूँ तो दोस्तों मदरबोर्ड में हमने चूज़ करा है MSI का H110M Pro VH+। दोस्तों इस मदरबोर्ड की खासियत ये है कि ये आज के इंटेल के सभी 6th जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। और दोस्तों जो हमारा जो प्रोसेसर है और हमारे प्रोसेसर के लिए यही मदरबोर्ड सबसे अच्छा मदरबोर्ड है। तो दोस्तों इस मदरबोर्ड की जो प्राइस है वो है 4174। और दोस्तों हमारी जो कैबिनेट की प्राइस है वो है 1759 रुपीज़। अब दोस्तों मैं प्रोसेसर की बात करूं तो दोस्तों प्रोसेसर जो हमने चूज करा है वो है इंटेल का पेंटियम G440 जो कि स्काईलेक आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। दोस्तों ये पेंटियम बहुत अच्छा प्रोसेसर है। अब ये मत सोचिए कि ये पेंटियम क्यों i3 i5 क्यों नहीं। दोस्तों हमारे बजट में यही प्रोसेसर आना था, इसलिए हमने ये प्रोसेसर यूज़ करा है। और दोस्तों ये प्रोसेसर इतना भी बेकार नहीं है, पुराने वाले पेंटियम नहीं, आज का पेंटियम है। ये अभी 2015 में लॉन्च हुआ है, ये ज़्यादा नहीं 2 साल ही पुराना है। और दोस्तों ये हमारे अच्छे से अच्छे गेमिंग जो गेम है वो 60 FPS या 50 FPS में आपको मीडियम सेटिंग्स में 720p में आपको गेम आपको इसमें चला देगा। और वीडियो एडिटिंग आप इसमें कर सकते हैं और नॉर्मल फाइल आप इसमें नॉर्मल जैसे आपको वो काम करना है वो कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों आप इसमें अपनी फोटोशॉप में अपनी फ़ोटो भी एडिट कर सकते हैं। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं PSU। तो PSU यानी पावर सप्लाई के लिए मैंने यहाँ यूज़ करा है कॉर्सर का V45 वॉट। तो जो पावर सप्लाई है दोस्तों इसकी प्राइस है 2789 रुपीज़। तो दोस्तों ये पावर सप्लाई काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है और मैंने इसकी रेटिंग भी देखी है, मैंने काफ़ी रिव्यूज़ भी देखे, तो सभी बिल्ड में लोगों ने यही पावर सप्लाई को चूज़ करा है। तो मैंने भी अपने बिल्ड के लिए यही पावर सप्लाई चूज़ करी है। और इस पावर सप्लाई की खासियत ये है दोस्तों, ये 85% एफिशिएंट है और ये ब्राउन सर्टिफिकेट नहीं है, मैं भी बता दे रहा हूँ। लेकिन दोस्तों ये काफ़ी अच्छी है, इसकी कभी आज तक शिकायत नहीं है। और इसकी जब ये चलता है तो दोस्तों इसकी आवाज़ बिल्कुल नहीं है, जैसे और पीसी में आपको साउंड की आवाज़ आएगी जैसे आवाज़ करता है, लेकिन ये बिल्कुल साइलेंट रहता है चाहे कितने भी चले। अब दोस्तों मैं रैम की बात करूँ तो दोस्तों मैंने यहाँ रैम यूज़ करी है किंगस्टन की वैल्यू रैम 4GB DDR4 की, जो कि 2133 मेगाहर्ट्ज़ की है, जो कि हमारा मदरबोर्ड ये सेम मेगाहर्ट्ज़ की रैम को सपोर्ट करता है। और दोस्तों इसकी प्राइस है 1999 रुपीज़। अब दोस्तों मैं हार्ड डिस्क की बात करूँ या हार्ड ड्राइव की बात करूँ तो हार्ड ड्राइव के लिए मैंने यहाँ यूज़ करा है 1 TB की WD यानी कि वेस्टर्न डिजिटल की ब्लू हार्ड ड्राइव। और दोस्तों ये अमेज़ॉन में आपको मिलेगी 3729 रुपीज़ के लिए। अब दोस्तों यहाँ मैंने DVD राइटर जो यूज़ करा है दोस्तों, ये DVD राइटर के लिए मैंने यहाँ यूज़ करा है एसूस का DVD राइटर, जो कि हमें पड़ा है 1048 रुपीज़ का। अब दोस्तों आखिरी में जो सबसे मेन है हमारा जो कि हमारी वीडियो एडिटिंग भी चलाएगा और हमारी गेमिंग भी अच्छे से अच्छे उसमें चलाएगा, तो मैंने यहाँ जो यूज़ करा है वो है Zotac का G730 ग्राफिक कार्ड। तो दोस्तों ये NVIDIA का 730 जो ग्राफिक कार्ड है काफ़ी अच्छा है और हमारे बजट में है और ये DDR5 है। और दोस्तों इसमें DVI और HDMI सपोर्ट दोनों है। और दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड की खास बात यह है कि ये इतना पुराना भी नहीं, ना ही उतना नया है, मतलब ये है कि ये हमारे बजट में है और ये हमारे सारे काम आराम से कर देगा। तो दोस्तों हमारा ये जो पूरा जो पीसी बिल्ड बनना है वो 26,000 के रेंज में बनना है दोस्तों। और ये पीसी बिल्ड काफ़ी अच्छा रहेगा और आप आराम से इसको 5 या 6 साल आराम से लगता है। और आगे चलकर आप अगर अपने अपग्रेड भी करना चाहें तो सिर्फ आपको अपना प्रोसेसर और एक रैम आपको अपग्रेड करनी पड़ेगी और कुछ नहीं, बाकी आपका PSU आपका सब संभाल लेगा। और आपको अगर आपको स्पेस चाहिए होगा तो आप एक 1 TB की हार्ड डिस्क और बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए, और मेरे ऐसी वीडियो आगे चल के देखना चाहते तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, अपने दोस्तों में या अपने लोग आसपास के लोग फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए। तो तब तक के मैं मिलता हूँ अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।